हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फाइन एंड यू आर स्टडिंग वेल। यू आर कैप्चुलेटिंग योर चैप्टर्स, योर क्वेश्चंस इन साइंस। स्टूडेंट्स, वन थिंग आई होप दैट यू आर कंफर्म, 4th of August योर एग्जामिनेशन इज गोइंग टू बी कंडक्टेड। What is the syllabus for that? Already it was intimated in the previous two videos, chapter first and chapter second. In which of them, chapter number first we have revised, and now we will start about components of food, chapter number two. It is the second portion. It means it is the portion of unit first, chapter number second. And I hope you all are enjoying. Students, we will discuss about components of food. Before starting, one thing I ask to you all, in chapter number first, is there any problem? I came to know by few comments after watching the person has watched it. I came to know few have problems in the language, communication problems. It means what I am speaking in English, that you are not getting well. Am I right? बेटा, मुझे पता चला है आप लोगों से कि आप लोग कुछ इंग्लिश में क्लियर नहीं कर पा रहे हो, इस वजह से आपको थोड़ी सी हिंदी लैंग्वेज की आवश्यकता है। मैं आपकी आवश्यकताओं को समझता हूँ बेटा, बस थोड़ा सा आपको भी सिंसियर होना है, थोड़ी सी कोशिश करनी है, वन स्टेप गो अहेड, तभी तो हम कुछ कर पाएंगे। अच्छा, तभी तो कुछ हम बेहतर कर पाएंगे। जब हम प्रयास ही नहीं करेंगे किसी भी चीज़ों को करने के लिए, तो डेफिनेटली वी विल लूज इट। तो वी शुड ट्राई द थिंग्स विच इज कॉम्प्लिकेटेड, वी शुड ट्राई अगेन एंड अगेन, देन आफ्टर सक्सेस कम्स टू अस, एंड डेफिनेटली यू विल सक्सीड, यू विल नॉट सक्सीड If you will try, if you will keep try again and again. मुझे बहुत अच्छा लगा बेटा कि आप लोग कमेंट्स करते हो, आप लोग देखते हो, और आप लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम्स होती है तो आप कमेंट करते हो। रियली आई एम वेरी ग्लैड टू नोइंग दिस थिंग्स दैट यू आर एक्टिव एंड यू आर सिंसियर रिगार्डिंग योर स्टडी। और बेटा, सब्जेक्ट को समझने में, किसी टॉपिक को समझने में अगर कोई प्रॉब्लम्स होती है आपको, तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जैसे कमेंट करते हो उस तरीके से कमेंट कीजिए। आप काइंडली कमेंट कीजिए, अगर आपको टॉपिक से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन हो तो भी कीजिए, ठीक है? या फिर आप ग्रुप में सर को मैसेज कीजिए अगर आपको कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है। मैं सर से फीडबैक लेता हूँ हमेशा, और वो अगर किसी तरीके की आपको कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है तो वो मुझे तक आ जाएगा, मैं सर से इन्फॉर्मेशन दे दूँगा, ठीक है? तो ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आपसे, कीप ऑन वॉचिंग, कीप रिविजन एंड मूव अहेड टू द सक्सेस ऑफ लाइफ। Okay. But as we are talking about components of food, and the last video we have seen about sources of food. Sources of food and components of food, you know, both are interrelated. How it is interrelated? Sources of food, it means from where you are getting food. What is the importance of food, you know very well. But these times, before knowing the components of chapters, components of food, we will discuss, we will focus on few learning objectives. What is the objectives are here of this chapter? Number first, the component of food. What is the objectives? Through these chapters, we will came to know and we will come to know the component of food. It is what type of components consisting in the food. Number second, their sources and significance of human health. Number second, the learning outcomes are there. We will learn through this chapter what is the sources, since various sources and significance for human health. Number third, a balanced diet. What is balanced diet? We will know. And number fourth, deficiency disease. Students, earlier already you have studied regarding the chapters, but only we are, or I am going to recap. Only summary I am giving you. What is the summary? First, I asked you, you are taking food,
suppose to be you are feeling hungry, what you do? You need food. If you are taking food in the morning, what you call? Ma, give me breakfast. If you are taking in afternoon, ma, give me lunch. In night, you are taking, ma, give me dinner. We are all times taking the food only, but we are calling different name. Are you getting my point? These all names considered called meal. M-E-A-L. That is called meal. बेटा जब हम खाना खाते हैं, अगर सुबह में खाते हैं, दोपहर में खाते हैं और रात में खाते हैं, उस खाने को हम डिफरेंट तरीके से बोलते हैं। सुबह में खाते हैं तो हम उसे बोलते हैं, मामा नाश्ता दो, दैट इज कॉल्ड ब्रेकफास्ट। आप आफ्टरनून लेते हो तो हम कहते हो मामा खाना दो। इस तरीके से जो डिफरेंट टाइम्स में कुछ खाते हैं, क्या खाते हैं? फूड खाते हैं। वो फूड को हम क्या बोलते हैं? मील। अब सेकेंड ऑप्शन में आता हूँ क्या, वी विल डिस्कस रिगार्डिंग कंपोनेंट ऑफ फूड। If I ask to anyone what is component, in previous chapters we have seen about ingredients. What is ingredients? It was discussed same way. It is component of food. The difference is that in component, it is a chemical substance. What? It is chemical substance which is consisting of what we are getting food, what we are taking food. To fulfill our hunger, to remove our hunger. It means अपने भूख को मिटाने के लिए जो खाना खाते हैं बेटा, उस खाने में जो consisting chemical substance होते हैं जिसके माध्यम से हम फील करते हैं कि नहीं यार पेट भर गया। जब भूख लगती है तो क्या होता है? Abdomen pain, it starts abdomen pain. आप ऐसा फील होता है, you feel just like my abdomen is paining, पेट दर्द कर रहा है, एसिडिक फॉर्म हो गया, एसिड फॉर्म कर गया, गैस फॉर्म कर गया जिसको कहते हो। तो सिंपल चीजें हैं, कंपोनेंट ऑफ फूड्स में होती क्या है, वो केमिकल सब्सटेंस होता है जिसके माध्यम से हमारी बॉडी में क्या मिलती है, एनर्जी मिलता है। जो फूड जो हम ले रहे हैं थ्रू दैट फूड वी आर गेटिंग एनर्जी। इट प्रोटेक्ट्स अस, इट बिल्ड्स अस, ये हमें अपने बॉडी को ग्रो करने में हेल्प कर रहा है। जस्ट इमेजिन बिना बेबी बॉर्न हाउ द लुक्स, वेरी स्मॉल जस्ट लाइक साइज। ऑन दैट टाइम हिज और हर वेट इज ओनली 2.5 kg, मैक्सिमम 2.5 kg। अगर कोई छोटा सा बच्चा जन्म लेता है तो बच्चे का जो जन्म के समय का जो साइज होता है लगभग 1 foot के आसपास होता है, 1 feet। और उस बच्चे का जो वेट होता है वो लगभग 2.5 kg। एक नॉर्मल बेबी है, एक हेल्दी बेबी है तो 2.5 kg। बट वेरी शून वो 6 month में आप ऑब्जर्व किए होंगे, विद इन 6 month दे ग्रो अप। हाउ? वो तो रोटी भी नहीं खा सकता, चावल भी नहीं खा सकता, उसके बावजूद वो बहुत ही फास्ट ग्रो कर रहा है। तो कुछ तो ले रहा है जब वो फूड के माध्यम से कुछ तो ले रहा है। दे आर टैकिंग समथिंग थ्रू फूड विच हेल्प्स देम टू ग्रो फर्स्ट थिंग। कैन यू रिकॉग्नाइज प्रोटीन? दैट इज कॉल्ड बॉडी बिल्डिंग फूड, दैट आई टोल्ड यू राइट नाउ। इन कंपोनेंट फूड में क्या होता है, जो फूड्स ले रहे हैं, व्हाट एवर वी आर टैकिंग फूड, वी आर गेटिंग केमिकल सब्सटेंस फ्रॉम दैट, एंड दैट डिफरेंट टाइप्स ऑफ केमिकल सब्सटेंस। Few substances helps us to give energy. Few substances helps us to build up our body. Few substances helps us to protect our body from other diseases. Protect from diseases, protect. These are the components of food. Are you getting my point? Now we will discuss about the nutrients. Nutrients that I told you, component of food. Component of food, it means that energy giving food, protective food, bodybuilding food, these are the component of food. But what is the nutrients?
nutrients of food which are consisting of chemical substances which helps us to perform the different types of activities of our body. ये chemical substances है जो हमें help कर रहा है हमारी body को different different types की activities को perform करने में. That is what nutrients. So now nutrients में तो समझ रहे हो carbohydrates. There are mainly five kinds of or mainly five types of nutrients. अगर जो एक major component की बात करें major nutrients की बात करें तो वो मुख्य रूप से पांच ही है. क्या है? कार्बोहाइड्रेट. आप देख सकते हो मेनली फाइव कंपोनेंट्स ऑफ फूड कार्बोहाइड्रेट फैट्स प्रोटीन विटामिन एंड मिनरल 1 2 3 4 5. ये पांच जो है हमारे बॉडी के लिए बहुत ही एक्टिव और इम्पॉर्टेंट रोल निभाते हैं. दे प्ले द इम्पॉर्टेंट रोल्स इन आवर बॉडी बाय द हेल्प ऑफ फूड यूजिंग फूड. In which of them? And apart from these five, if we talk about these nutrients components, apart from these, we need water also. We need fibers also. That is called refreshed food. That has not nutrient value, but these are also helps in the body. अगर हम एक बात करें कि nutrition की, तो हमें nutrition तो नहीं देते, क्योंकि nutrition value से very zero है. बट इनकी भी हमारे बॉडी में बहुत वाइटल रोल है. अगर पानी ना पिए तो जितने भी खाना खा ले हम एनर्जी ले नहीं पाएंगे, हम फील ही नहीं कर पाएंगे उस तरीके से. अगर आपको बिलीफ नहीं है तो आप जस्ट एक छोटी सी एक्टिविटी करके देख सकते हो. आपको जब भी प्यास लगे व्हेन यू विल फील थर्स्टी डोंट ड्रिंक वाटर एंड लीव इट फॉर 2 hours 3 hours 4 hours. When you feel more thirsty, still leave it. Don't use water. आप जब तक रह सकते हो पानी का रहो, जब आपको लगे कि अब नहीं काम चल सकता तब पानी पीने देखो आप. What will you feel? How will you feel? Now you feel more energetic. आपको लगेगा कि जिस तरीके से बैटरी चार्ज होती है मोबाइल की, उसी तरीके से आप चार्ज हो गए हो, एक्टिव हो गए हो. मैंने बताया बेटा डजंट मैटर कि वाटर में कोई न्यूट्रिएंट्स वैल्यू नहीं है, इन स्पाइट ऑफ इट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है हमारी बॉडी में. ठीक है, उसी तरीके से कुछ सरफेस है, फाइबर्स है जो कि हमें किसी न किसी फूड के माध्यम से ही मिलता है, हम तक आता है. उनकी क्या इंपॉर्टेंट है? उनकी सबसे इंपॉर्टेंट जो है कोई भी ऐसे कंपोनेंट्स ऑफ फूड, कोई भी ऐसे फूड आप लेते हो जो कि आपकी बॉडी अलाउ नहीं करती उसको डाइजेस्ट करने के लिए, तो वैसे कंडीशन क्या हो गई, अनडाइजेस्टेड हो जाएगा. और अनडाइजेस्टेड कंडीशन व्हेन इट विल नॉट ब्रेक डाउन इन साइड द बॉडी, व्हाट विल हैपन? इट क्रिएट्स अ प्रॉब्लम, इट मेक्स यू अनहेल्दी, यू मे अफेक्टेड फ्रॉम अदर डिजीजेस. व्हाट इज सच कंडीशंस टू द रफेस? दे हेल्प्स अस टू प्रिवेंट देम. यही रफेज है जो हमें अनडाइजेस्टेड होने से बचाते हैं, हमें बीमार पड़ने से बचाते हैं. रफेज का इतना ज्यादा वाइटल इंपॉर्टेंट रोल है. सी वी विल सी अबाउट कार्बोहाइड्रेट्स. कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स इट मीन्स इट इज कॉल्ड एनर्जी गिविंग फूड. दैट इज कॉल्ड एनर्जी गिविंग फूड एंड इट इज डिवाइडेड टू पार्ट्स. If you talk about carbohydrate, so it has two parts. Number first, sugar, and number second, starch. Sugar क्या है? एक simple substance है, और starch क्या है? Complex substance है. Sugar जो है बेटा, वो generally हम natural food से लेते हैं. इस तरीके से आप देख सकते हो, potatoes है, wheat है, पनीर है, ये सब क्या है? Natural है. बट पनीर की बात करें तो क्या है? ये भी नेचुरल है जो कि एनिमल के थ्रू मिल रहा है. एनिमल से हमें मिल्क मिलती है, मिल्क से पनीर बनाते हैं.
अब डिफरेंट तरीके से अब सेकेंड लेवल पे अगर हम बात करें तो देख सकते हैं फैट, फैट को भी एनर्जी फूड के नाम से जानते हैं, इट मीन्स द फूड विच कंसिस्टिंग कार्बोहाइड्रेट एंड फैट्स विच गिव्स अस एनर्जी. नाउ यू कैन आस्क अ क्वेश्चन, सर इफ बोथ आर एनर्जी गिविंग फूड देन व्हाट इज द डिफरेंस. सिंपल डिफरेंस इज देयर, फैट हैज मोर एनर्जेटिक फूड दैट गिव्स मोर एनर्जी कंपैरेटिवली कार्बोहाइड्रेट. इट मीन्स फैट जो होता है हमें कार्बोहाइड्रेट के रिस्पेक्ट में हमें ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है. अब ये जो कार्बोहाइड्रेट है या फिर फैट है, ये हम दोनों ही माध्यम से ले सकते हैं. एक तो सोर्स ऑफ फूड जो था प्लांट के थ्रू था, और दूसरा सोर्स ऑफ फूड क्या था, एनिमल्स के थ्रू था. तो वी कैन गेट बाय बोथ वेज फैट एंड कार्बोहाइड्रेट. सी हाउ इफ वी टॉक अबाउट ग्राउंड, it is getting from plants only. But if I talk about egg, meat, milk, butter, these all things, from where it is getting? We used to get from animals. If I talk about almonds, cashew nuts, groundnut, these all things, from where we are getting? We are getting from plants. So now see the third topic about protein. Last 2 minutes before I discussed what protein. What is protein? Protein means it is also a chemical substance which is consisting in food items. But what is the important roles of protein in our body? The important role is their body building food. Protein is named as bodybuilding food. It used to grow our body first and faster. What is the sources of protein? It may be through the plants or it may be through the animals also. In any food items, I don't think only one types of components are found. अगर आप सोचते हो किसी फूड आइटम में सिर्फ प्रोटीन पाया जाता है तो प्रोटीन हो, ऐसा नहीं है, ये कंपल्सरी नहीं है. हो सकता है एक फूड आइटम्स में कार्बोहाइड्रेट भी हो, प्रोटीन्स भी हो, विटामिन्स और मिनरल्स भी हो, ये सारी चीज़ें. तो प्रोटीन्स भी क्या है? मैंने बताया कि प्रोटीन्स भी एक ऐसी न्यूट्रिएंट सब्सटेंस है दैट वी गेट फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स बोथ दैट हेल्प्स अस टू ग्रो. वी एज एग्जाम्पल सी सोयाबीन, पल्सेस, ग्राम, वीट, मेज, these all things we are getting from plant. They also provide protein. But if I talk about cheese, milk, egg, fish, meat, it is these are animals component. These components we are getting from animals. These food items we are getting from animals. So I hope you have understood regarding these topics. And only one thing that I tell you, keep revising. What you have to do, keep revising. And I assure you, you will get 100% score. अगर आप इतना कर लेते हो तो मुझे लगता है कि आप 100% score करोगे. और rest part we will see in the next video. Okay, बेटा, thank you.